कुछ इस तरह की चीजें आपके अंदर इनकलकेट कर रही है जो स्पेसिफिकली हॉर्स राइडिंग का ही मलका है। ये आपके दिमाग को तेज करती है, आपके अंदर रिस्क असेसमेंट स्किल्स पैदा होते हैं। बिकॉज दिस इज द मोस्ट डेंजरस सवारी आप समझ लें, रिस्की किस्म की सवारी है कि जिसके अंदर बहुत सारे फैक्टर्स इन्वॉल्व है। एक ऐसी चीज को आप डील कर रहे हैं जो कैलकुलेट नहीं की जा सकती, बहुत ज्यादा अटेंटिव रहना पड़ रहा है। सो इससे आपकी एक कैलकुलेशन स्किल्स जो है वो बढ़ रहे हैं। फिर सिचुएशनल अवेयरनेस बढ़ रही है, सीन मेकिंग जो है वो आपके अंदर जो है वो डेवलप हो रही है। आपका दिमाग माइंडफुल हो।